यार वो मैं बैठा हूँ, लड़का इतनी देर होगी पर... अस्सलामुअलैकुम लाहौर टीवी के देखने वाले नाज़रीन, आपकी खिदमत में अल्लामा का आदाब। अल्लामा दी यूट्यूबर, अल्लामा दी प्रैंकस्टर। आप हमारे प्रैंक्स पसंद करते हैं, आपने पसंद किए तो मैंने दोबारा किए। आज एक बेहतरीन प्रैंक लेके आपकी खिदमत में आ रहे हैं, फाटिंग प्रैंक। आपको मज़ा आ जाएगा, लेकिन आपने लाहौर टीवी को सब्सक्राइब भी करना है और बेल आइकन को ज़रूर दबाना है ताकि आपके पास हमारे नोटिफिकेशन। ये तो अभी करें ना, दोस्तों को भी बोले हमारे प्रैंक्स को शेयर भी करें। बहुत शुक्रिया। अभी दिखाते हैं आपको। हेलो, किधर हो भाई? हाँ मैं इधर हूँ ना, गार्डन में। हाँ वहाँ पे उसके साथ हूँ मैं। ये जो बेंच नहीं है वो दरख्त के साथ उधर हूँ। वो एक बड़ा प्यारा सा लड़का एक बैठा हुआ है, बड़ा लवली हैंडसम है ऐसे माशाल्लाह। वो छोटा सा नहीं होता मियाँ मिट्ठू तोता ऑस्ट्रेलियन, ये वो है। बहुत प्यारा है ऐसे, छोटा सा चलगोज़ा जैसे होता है, लवली। इसके साथ हूँ, इसके पैंट पहनी हुई है इसने मेरे ख्याल में। हाँ है। हेलो यार, मैं इधर हूँ ना पार्क में, तुझे बताया तो था। अब मैं एक जगह से उठ के आ गया हूँ। हेलो मैं इधर हूँ। हाँ आओ ना तुम। वो एक बड़ा प्यारा सा लड़का है, उसने रुमाल डाला हुआ है मुंह में, नहीं मुंह में नहीं गले में है। उसके मोबाइल उसके पास है, जूते वूते पहने हुए हैं। हाँ मैं बैठा, मुझे ले जाओ आके। हेलो यार, वो तू मुझे लेने नहीं आया अभी तक। मैं इधर हूँ पार्क में। हाँ वो एक लड़का है ना, जीन्स पहनी हुई है उसने, चेकदार शर्ट है, ब्लू और रेड लाइनें, घड़ी पहनी हुई है अपने से बड़ी। हाँ हाथ से बड़ी घड़ी नहीं आती 50-50 रुपए वाली अच्छी, वो है पहनी हुई। बस तू आ जा लेने मुझे। सफ़ेद शर्ट है इसकी, बैग लटका है। वो स्कूल से भागे हुए बच्चे जैसे होते हैं। फोकस कर रहे हो। क्या हाल है भाई? वो कोई दोस्त है हमारा, बस वो हमें लेने आएगा तो तब है। हाँ मैं बस ओके, मैं इंतज़ार कर रहा हूँ। हमारे दोस्त हैं, वो लेने के लिए आ रहे हैं, तो हमने ज़रा उनको बता दिया कि भाई हम कहाँ पे आए हैं। अभी फिर बता देते हैं, अगर आप कहते हैं तो। ऐसी तो अबे मूलियाँ खाई थी रात? नहीं। अबे बदतमीज, एक तो यहाँ पे बैठा साइलेंसर छोड़ रहा है अपना हवा में, बदबू छोड़ रहा है, और तो बदतमीजी कर रहा है लामा के साथ। मैंने कब जो ये कि कहाँ से इतना शोर गुल हो रहा है? मैं फ़ोन करके अभी बताता हूँ अपने दोस्त को। मैं ठहर, अभी मैं ओप ओप ओप। अब भाई उठे यहाँ से। हेलो ओ यार, ये मैं किस मूलियाँ खाने वाले के साथ बैठ जाता हूँ? ऐनक वाला है, हाँ बहुत लवली है। ले जाओ यार, बस आ जाओ तुम। अबे बात सुन, मैं अच्छा वाला बैठा हुआ था, आप यहाँ पे आ गए। रात को क्या खा के आए? सच्ची बता। मैंने तो जो भी खाया वो तो अभी भी खाना तुझे खा के आया हूँ। तुझे तेरे पेट, यहाँ पे आगे पता नहीं क्या कर रहे हो। तेरे मैदे की कसम, पेट के हाजमे की कसम, रात को क्या खा के आए? मियाँ साहब आप ये क्या कर रहे हैं? आप मेरे ऊपर गलत इल्ज़ाम लगा रहे हैं आप। हाँ हेलो यार, वो मैं बैठा हूँ, लड़का इतनी देर होगी पर... अबे बात सुन, ये किस बदबूदार साइलेंसर के साथ मुझे बिठा दिया है? क्या कुछ सड़ा हुआ सालन खा लिए? ना तो बदबू क्यों छोड़ रहे वाले? छोड़े हो। अल्लाह तो भाई अभी आप आराम से बैठो, मुझे मैं पता एड्रेस यहाँ का दे बैठा हूँ। अभी तो बदतमीजी करेगा ना पार्क में बैठ के। कार्बन डाइऑक्साइड लोग यहाँ पे, प्रॉब्लम नहीं है। मेरी बात सुन, लोग यहाँ पे बेटा आते हैं ऑक्सीजन के लिए, तेरी कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ने की जगह नहीं है ये। कब किया? तो मैंने किया। इधर बैठ, इधर आ। क्या ज़माने आ गया है। वाह वाह, अच्छी पुरफजा जगह पे है। वाह सुभान अल्लाह।
अस्तगफिरुल्लाह। अबे हंस रहा है, बदबू में मार रहा है यहाँ पे, तू क्या खा के आया बता मुझे। अच्छा अब ना करना भाई, यहाँ बैठा आया मैं हवा खोरी के लिए आया हूँ, वॉक के लिए, तू ऐसे। ये गलत बात है मियाँ जी, गलत बात है, यकीन करें। मैं उठ जाऊँ फिर यहाँ से। अरे तौबा है, तौबा तौबा, मेरी बात सुन। तौबा है, इस्तगफार। तौबा। हाँ हेलो यार, बात सुन जी मुझे, किसकी, मुझे बात तो करने दे उससे। अबे बाद में बात करता हूँ, मेरे अल्लाह। भाई आप जाएं। बात सुन, सच्ची बता, कौन सा सड़ा हुआ अचार खा के आया है तू? आप क्या खा के, आपकी प्रॉब्लम क्या है? मेरी बात सुन ले, इतनी लंबी लंबी बदबूएं तू आवाज के साथ छोड़ रहा है। तौबा। अच्छा नाक मुझे बंद करनी चाहिए, मेरे पास रुमाल होता 8 में लगा लेता यहाँ पे। आप ना मेरा दिमाग ना खाएं यहाँ पे बैठ के, मैं खुद बड़ी मुश्किल में हूँ, तो आप उठें। तू, मुझे लग रहा है तेरा पेट खराब है, बहुत तेरा पेट खराब बेटा, तेरा हाजमा तो, मेरे अल्लाह क्या खा के आया, मेरी शक्ल देख रहा है तू, क्या आवाजें लगा रहा, छोड़ बंद कर इसको, आराम से बैठ। अरे खुदा के लिए बस कर दे। हेलो यार, किसके साथ मुझे बिठा के गया तू? अबे वो पीछे से आवाजें निकालने वाला मेंढक है, पागने वाला, वो मेंढक फाटिंग किए जा रहा है, मेंढक डड्डू। जल्दी पहुंच या मर गया मैं बदबू से। हवाएं बंद, हवाएं छोड़ी जा रहे हैं आप। अब ना छोड़ना, मैं बता रहा हूँ, मैं आपको कह रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ कि अब ना मैं छोड़ना। आपको कह रहा हूँ। अभी छोड़ेगा ना तो तेरा मैं वो हशर करूँगा। आप उठें। अबे बदतमीज, बंद कर मशीन, मशीन बंद कर, ये बस कर दें, बस कर दें, उठें। बंद कर मशीन, मैं कहता हूँ बंद कर। आई आई, मेरी बात सुन, मुझे ये लगता है कि तूने नस्वार भी खाई है कोई मूलियाँ डाल के। आई, अबे तू प्याज चबाते है, क्या करता है बता? अबे उल्टा चोर कोतवाल को डांटे। अबे हाँ? तो मुझे लगता है कि तूने कोई बहुत ही कमीनी किस्म की दाल खाई है। अबे तू दफा हो जा यहाँ से, तू सलनसर चला जा यहाँ से, तू बदबू। देखो दांत निकाल के जा रहा है, बर्फी के मुंह वाला। यार तू किधर है? बात सुन, ये मुझे किस चप्पन कद्दू के साथ बिठा दिया है। अबे तू क्या खा के आया? मूलियाँ खा के आया है? बदतमीजी है। बदतमीजी तुम कर रहे हो कि मैं कर रहा हूँ? आप कर रहे हो, देखो ना क्या कर रहे हो आप। देखो मेरी बात सुनो, क्या खा के आए तू? ये आप क्या कर रहे हैं? अभी आपको बोलने की तमीज नहीं आई है। बोलने की तमीज नहीं आई, बैठा आवाजें निकाल रहा है बदबूदार। तू यहाँ से कोई नहीं आ रही। कोई नहीं आ रही, आराम से बैठ, चुप। तो बहुत है वैसे। घटिया इंसान बुजुर्गों के सामने, अल्लामा के सामने बैठ के पाद रहा है तू, तो पता नहीं फाटिंग कौन सा कर रहा है। हवा करके फाटिंग करके आया है ये। तौबा है अभी। अबे यार मुझे आ जा लेने, किस घटिया इंसान के साथ मुझे तू बिठा दिया, बैठा यहाँ पे टाँ टाँ बोल, सलेंसर फटे हुए इसका पीछे, हवाएं छोड़ रहा, आवाज़ें छोड़ रहा। मैं यहाँ पे कहाँ जाऊँ? बता मुझे, तू जल्दी पहुँच लेने। आप बड़ा अजीब सा आदमी है वो, उसकी अपनी शक्ल जो है वो किसी चबाई हुई मूली की तरह है। पेंसिल के मुंह वाले के साथ तूने मुझे बिठा दिया। घटिया आदमी बैठा, आवाज़ें छोड़ रहा है पीछे से, लंबी फटे हुए, फटफटी नहीं होती रिक्शा। अबे बदबूएं छोड़ रहा, कार्बन डाइऑक्साइड मार दिया तूने मुझे। पहुँचिए, कौन आदमी भाई? हो गया, क्या हो गया? चले। हाँ वो मुझे धमके, मुझे कह रहा है चलिए, मैं कहाँ जाऊँ बताओ? उसकी शक्ल देखी थी? हाँ डोडर कहाँ, पुरानी चमगादड़ की तरह की शक्ल, ऐसे लगा जैसे चमगादड़ पे किसी ने ऐनक लगाई हो। तो यहाँ पे किसी के कैसा पार्क है? यहाँ पे मुझे तूने कहा था ऑक्सीजन होगी, यहाँ पे हर दूसरा बंदा कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ रहा है।
अबे बस कर। अबे खुदा के लिए, अबे पादने की मशीन बस कर। तो मेरे बाप। पाद रहा है हर 5 मिनट के 1 मिनट के बाद बैठे, बदतमीज है बहुत। हाँ, चलगोजा फटा हुआ बदबूदार, हाँ, पेंसिल के मुंह वाला, कैसा आदमी है। अबे ये मुझे तू बता, तू मुझे किस बैतुल खला के साथ बांध गया, यहाँ पे बिठा गया, ले जा मुझे यहाँ से। पागल खाने से भाग के आए हो आप। बदबूदार गुसल खाना नहीं होते जैसे, ये वो है, टूटी के मुंह वाले के साथ बिठा दिया। वैसे किस पागल खाने से हाँ, उठ के आए आप? उठे। पुरानी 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 टूटी के मुंह वाले, चल यहाँ से। Pakistan's first online easy installment portal. Get mobiles, laptops, motorbikes and home appliances and much more on easy installments by ordering online in just simple 2 steps. Visit atterbury.com or call 0300 8622 866. For the advertisement of your brand, company or business, contact us through our Facebook page. Love me, but say I'm just a friend.